मेरी वीडियो शुरू होने जा रही है। वीडियो शुरू होने से पहले आप लोग देखिएगा ये लोग मेरी आवाज में क्या कहना चाहती हैं आपसे। मेरी आवाज में जैसे हम बोलते हैं मालिक मालिक, ऐसे ये लोग आपसे बात करेंगे, आप लोग देखिएगा। मालिक ओ मालिक, कटेरी परवर की सब्जी बना दे और रोटी पराठा बना दे। मालिक ओ मालिक, आलू गोभी की सब्जी रसेदार बना दे और साथ में हमका पूड़ी बना दे। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू खाती कोई न दे है, अपने आप बनाओ खाओ आके। मालिक ओ मालिक, हमरे हाथों में चोट लगी है, हम कैसे बनाएंगे। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू हमको बहुत परेशान करती है, हमारी खोपड़ी पिराए लगी है। मालिक ओ मालिक, आज तनु शिबू हमको चाय नहीं दी ना। मालिक ओ मालिक, हम तुमसे शिकायत कर रहे हैं तो तनु शिबू कहती तुम बड़ी झूठी हो। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू हमसे कहती है भग। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए छेना लेते आए, बहुत दिन से नहीं खाए हैं। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए कबाब पराठा बनवाए लाए, हम बहुत दिन से नहीं खाए हैं। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू खाती हैं कि कबाब पराठा कहीं है, जाओ भूसा खाओ। मालिक ओ मालिक, कहती दिवाली में तुमको लेके न जेबे बाजार घुमावे, अकेले न जेबे। मालिक ओ मालिक, कि तनु शिबू बहुत बदतमीज हुई गई है, इनका समझाए ले। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए कॉफी बनवा दे तनु शिबू से कही के। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए टेढ़े मेढ़े भी मंगा दियो साथ में। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए जो दिवाली में साड़ी लाए उनमें फाल वाल सब लगवा दियो, फाल और पीको सब करवा दियो। मालिक ओ मालिक, और ब्लाउज सिला सिलाए डिजाइनर ब्लाउज लेके आए। मालिक ओ मालिक, मैचिंग की चूड़ी ला दियो, मैचिंग का पर्स भी ले आए। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू देखो पीछे से बोल नहीं कहती इनके लिए गजरा ले आओ, ये अपने सींघन में लपेटे। मालिक ओ मालिक, तनु शिबू कहती है गजरा इनके लिए ही है, जो झालर लेके आए लटकावे करते वही इनके सींघन में बांध दे। मालिक ओ मालिक, मूंगफली आवे लगी है, मूंगफली ले आए। मालिक ओ मालिक, हम सोवा करी थे, तनु शिबू हमारे क्या पंखा फुल कर जाती हैं, मना करें कि धीमा चलाओ ठंडी हुई गई है। मालिक ओ मालिक, हमरे जुकाम हो गवा, ये लोग पंखा बहुत तेज चला देती हैं। मालिक ओ मालिक, हमरे लिए प्याज वाले पराठा बनवा दो, साथ में चाय बनवा दो। मालिक ओ मालिक, मूली आवे लगी है, मूली पराठा बनवा दो। मालिक ओ मालिक, हम बहुत दिन से पनीर की सब्जी नहीं खाए हैं, पनीर की सब्जी और चावल बनवा दे। मालिक ओ मालिक, शिबू का कल बर्थडे है, हमसे कहती रहे तुम दूर ही रहे हूँ, आयो ना हुआ। मालिक ओ मालिक, हम तो जइबे शिबू के बर्थडे में गाउन पहन के। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय बाय।